फाइल 17J, अध्याय 17, C++ में प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग इन C++ का शेष भाग। फंक्शनों को एरे पास करना, पासिंग एरेज टू फंक्शंस। साधारण पैरामीटरों की तरह हम किसी फंक्शन में किसी एरे में स्टोर किए गए मानों को भी भेज सकते हैं। एरे को पैरामीटर हमेशा पते या संदर्भ द्वारा पास यानी पास बाय एड्रेस किए जाते हैं। वास्तव में एरे का नाम ही उसका संदर्भ होता है, क्योंकि ये उस एरे के प्रथम तत्व का पता बताता है। इसलिए किसी एक विमीय एरे को किसी फंक्शन में भेजने के लिए उस एरे का नाम तथा उसका आकार पैरामीटरों की सूची में देना पर्याप्त है। उदाहरण के लिए, फंक्शन कॉल सॉर्ट सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल एक्स कॉमा स्मॉल एन सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज। बुलाए गए फंक्शन को पूरा एरे स्मॉल एक्स पास कर देगा। इसके लिए बुलाए गए फंक्शन को उचित रूप में परिभाषित किया जाना आवश्यक है। फंक्शन सॉर्ट की परिभाषा में इसकी हेडर लाइन को निम्न प्रकार लिखा जा सकता है, void sort सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट फ्लोट टी स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्ट स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कॉमा int साइज सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज। यहाँ फंक्शन सॉर्ट में दो पैरामीटर परिभाषित किए गए हैं, एरे का नाम तथा उसका आकार। जब इस फंक्शन को आहूत किया जाता है तो एरे और पूर्णांक चर के नाम दिए जाते हैं। बुलाए गए फंक्शन के अंदर एरे में किए जाने वाले सभी परिवर्तन बुलाने वाले फंक्शन के एरे में भी हो जाते हैं, क्योंकि एरे को हमेशा संदर्भ द्वारा ही पास किया जाता है। ये बात निम्नलिखित उदाहरण द्वारा स्पष्ट हो जाएगी। उदाहरण 17.27.1। यहाँ हम एक ऐसा फंक्शन और उसको आहूत करने वाला प्रोग्राम लिखेंगे जो संख्याओं के किसी दिए हुए एरे के तत्वों को बढ़ते हुए क्रम में छांटता हो। ये प्रोग्राम नीचे दिया गया है। /*, this demonstrates passing array to a function. */, pound sign include less than sign iostream.h greater than sign, void sort circular bracket start float small x square bracket start square bracket close comma int small n circular bracket close left brace int small I comma small j semicolon float small y semicolon for circular bracket start small I equals 0 semicolon small I less than sign small n minus 1 semicolon small I plus sign circular bracket close for circular bracket start small j equal small I plus 1 semicolon small j less than sign small n semicolon small j plus sign circular bracket close if circular bracket start small x square bracket start small I square bracket close greater than sign small x square bracket start small j square bracket close circular bracket close left brace small y equal small x square bracket start small I square bracket close semicolon small x square bracket start small I square bracket close equal small x square bracket start small j square bracket close semicolon small x square bracket start small j square bracket close equal small y semicolon right brace void main parenthesis sign left brace float numb square bracket start 5 square bracket close equal left brace 1.23 comma 2.34 comma 1.45 comma 3.22 comma 2.78 right brace semicolon int small I semicolon c out less than sign double inverted comma begin original array is double inverted comma close semicolon for circular bracket start small I equals 0 semicolon small I less than sign 5 semicolon
small I plus sign plus sign circular bracket close. C out less than sign NUMB square bracket start small I square bracket close less than sign double inverted comma begin double inverted comma close semicolon. Sort circular bracket start NUMB comma 5 circular bracket close semicolon. C out less than sign double inverted comma begin backslash small n sorted array is double inverted comma close semicolon for circular bracket start small I equals 0 semicolon small I less than sign 5 semicolon small I plus sign circular bracket close C out less than sign NUMB square bracket start small I square bracket close less than sign double inverted comma begin double inverted comma close semicolon right brace. इस प्रोग्राम का आउटपुट निम्न प्रकार होगा. ओरिजिनल एरे इज 1.23, 2.34, 1.45, 3.22, 2.78. सॉर्टेड एरे इज 1.23, 1.45, 2.34, 2.78, 3.22. स्पष्ट है कि एरे को संदर्भ द्वारा पास किया गया है. द्विविमीय एरे पास करना पासिंग टू डायमेंशनल एरेज. एक विमीय एरे की तरह हम दो विमीय एरे भी फंक्शनों को भेज सकते हैं. इसकी विधि भी एक विमीय एरे की तरह है. इसके नियम इस प्रकार हैं. एक, फंक्शन का कॉल केवल एरे के नाम द्वारा किया जाना चाहिए. दो, फंक्शन की परिभाषा में इस बात का उल्लेख होना चाहिए कि एरे की दो विमाएं यानी डायमेंशंस हैं. इसके लिए ब्रैकेटों के दो जोड़े दिए जाने चाहिए. तीन, पहली विमा का आकार देना आवश्यक नहीं है परंतु दूसरी विमा का आकार अवश्य दिया जाना चाहिए. उदाहरण 17.27.2. यहां हम एक ऐसा फंक्शन और उसको आहूत करने वाला प्रोग्राम लिखेंगे जो किसी मैट्रिक्स की पंक्तियों का औसत ज्ञात करता हो और उसे एक अन्य एरे में स्टोर करता हो. ये प्रोग्राम नीचे दिया गया है. ध्यान दीजिए कि इसमें प्रोग्राम द्वारा एक द्विविमीय एरे तथा एक एकविमीय एरे फंक्शन को पास किए गए हैं. स्लैश स्टार दिस डेमोन्स्ट्रेट्स पासिंग ऑफ टू डायमेंशनल एरे टू अ फंक्शन स्टार स्लैश पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन आईओ स्ट्रीम डॉट एच ग्रेटर देन साइन फ्लोट एवरेज सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट फ्लोट स्मॉल एक्स स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्ट स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्ट 4 स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कॉमा फ्लोट स्मॉल वाई स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्ट स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कॉमा आई एन टी स्मॉल एन कॉमा आई एन टी स्मॉल एम सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज लेफ्ट ब्रेस आई एन टी स्मॉल आई कॉमा स्मॉल जे सेमीकोलोन फ्लोट सम इक्वल 0 सेमीकोलोन For circular bracket start small I equals 0 semicolon small I less than sign small n semicolon small I plus sign circular bracket close left brace small y square bracket start small I square bracket close equal 0 semicolon for circular bracket start small j equals 0 semicolon small j less than sign small m semicolon small j plus sign circular bracket close small y square bracket start small I square bracket close equal small y square bracket start small I square bracket close plus sign small x square bracket start small I square bracket close square bracket start small j square bracket close semicolon small y square bracket start small I square bracket close equal small y square bracket start small I square bracket close slash small m semicolon sum equal sum plus small y square bracket start small I square bracket close semicolon right brace return
circular bracket start, sum slash small n, circular bracket close, semicolon, right brace, void, main, parenthesis sign, left brace. Float matrix, square bracket start, 3, square bracket close, square bracket start, 4, square bracket close, equal, left brace. Left brace, 1.23, 2.34, 1.45, 3.22, right brace, comma. Left brace, 5.23, 4.23, 6.34, 4.22, right brace, comma. Left brace, 7.34, 1.32, 2.33, 2.78, right brace. Right brace, semicolon. Float AVRG, square bracket start, 3, square bracket close, comma, small a, semicolon. Small a, equal average. Circular bracket start, matrix, comma, AVRG, comma, 3, comma, 4. Circular bracket close, semicolon. C out, less than sign, double inverted comma begin. Averages of rows are, colon, double inverted comma close, less than sign, AVRG, square bracket start, 1, square bracket close, less than sign, double inverted comma begin, double inverted comma close, less than sign, AVRG, square bracket start, 2, square bracket close, less than sign, double inverted comma begin, double inverted comma close. Less than sign, AVRG, square bracket start, 3, square bracket close. Less than sign, and 1, semicolon. C out, less than sign, double inverted comma begin. Overall average is, colon, double inverted comma close. Less than sign, small a, less than sign, and 1, semicolon. Right brace. इस प्रोग्राम का आउटपुट निम्न प्रकार होगा. एवरेजेस ऑफ रोज आर 5.005, 3.4425, 1.23. ओवरऑल एवरेज इज कोलन 3.5925. फंक्शनों को स्ट्रिंग पास करना, पासिंग स्ट्रिंग्स टू फंक्शंस. कोई स्ट्रिंग भी वर्णों की एरे होती है, इसलिए किसी फंक्शन को स्ट्रिंग पैरामीटर भेजने की विधि साधारण एरे भेजने की विधि से मिलती जुलती है. इसके सामान्य नियम निम्न प्रकार हैं. एक, पास की जाने वाली स्ट्रिंग को फंक्शन के पैरामीटर के रूप में घोषित किया जाना चाहिए. दो, फंक्शन की घोषणा में भी स्ट्रिंग को वर्णों के एरे के रूप में घोषित किया जाना चाहिए. तीन, फंक्शन के कॉल में स्ट्रिंग एरे का नाम बिना किसी सबस्क्रिप्ट के दिया जाना चाहिए. हमें यह ध्यान रखना आवश्यक है कि एरे की तरह स्ट्रिंगों को भी C++ में फंक्शनों को मान के रूप में पास नहीं किया जा सकता. फंक्शनों की नेस्टिंग, नेस्टिंग ऑफ फंक्शंस. C++ में किसी फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शनों को कॉल किया जा सकता है. उदाहरण के लिए, हम मेन फंक्शन में किसी फंक्शन फंक्शन 1 को कॉल कर सकते हैं, जो फंक्शन 2 को कॉल कर सकता है, जो फंक्शन 3 को कॉल कर सकता है, इत्यादि. इसे फंक्शनों की नेस्टिंग कहा जाता है. इस प्रकार फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल करने की गहराई की कोई सीमा नहीं है, और हम अपनी आवश्यकता के अनुसार किसी भी गहराई तक फंक्शनों की नेस्टिंग कर सकते हैं. नीचे के उदाहरण में फंक्शनों की नेस्टिंग की गई है. उदाहरण 17.27.3. यहां हम एक ऐसा प्रोग्राम लिखेंगे जो एक फंक्शन को आहूत करता है जो स्वयं किसी दूसरे फंक्शन को आहूत करता है. यह प्रोग्राम नीचे दिया गया है. पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन आईओ स्ट्रीम डॉट एच ग्रेटर देन साइन पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन एस टी डी आई ओ डॉट एच ग्रेटर देन साइन. फ्लोट रेशो
सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट आईएनटी स्मॉल ए कॉमा आईएनटी स्मॉल बी सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमी कोलोन आईएनटी डीआईएफएफ सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट आईएनटी स्मॉल ए कॉमा आईएनटी स्मॉल बी सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमी कोलोन स्लैश स्टार दिस इज मेन प्रोग्राम स्टार स्लैश void main parenthesis sign left brace int small x comma small y semicolon c out less than sign double inverted comma begin enter two integers colon double inverted comma close semicolon c in greater than sign small x greater than sign small y semicolon c out less than sign, double inverted comma begin, ratio between these two numbers equal, double inverted comma close, less than sign, ratio, circular bracket start, small x, comma, small y, circular bracket close, semicolon. Right brace, slash, star. This is function ratio, star, slash. Float ratio, circular bracket start, int, small p, comma, int small q circular bracket close left brace if circular bracket start diff circular bracket start small p comma small q circular bracket close return circular bracket start small p slash diff circular bracket start small p comma small q circular bracket close circular bracket close semicolon else return circular bracket start 0 circular bracket close semicolon right brace slash star this is function diff star slash int diff circular bracket start int small r comma int small s circular bracket close left brace if circular bracket start small r factorial sign equal s circular bracket close return circular bracket start small r hyphen small s circular bracket close semicolon else return circular bracket start 0 circular bracket close semicolon right brace ऊपर के उदाहरण में दिया गया प्रोग्राम दो संख्याओं small x और small y के फलन small x slash circular bracket start small x plus small y circular bracket close की गणना करता है यदि small x तथा small y बराबर न हो अन्यथा जीरो लौट आता है इसमें मुख्य प्रोग्राम फंक्शन रेशो को कॉल करता है और वो फंक्शन दूसरे फंक्शन diff को कॉल करता है ये फंक्शनों की नेस्टिंग का एक छोटा सा उदाहरण है हम फंक्शन कॉलों की भी नेस्टिंग कर सकते हैं उदाहरण के लिए यदि हमने एक फंक्शन सम घोषित किया है जिसमें केवल दो पैरामीटर हैं, तो हम इस फंक्शन का उपयोग तीन संख्याओं स्मॉल ए स्मॉल बी तथा स्मॉल सी को जोड़ने में निम्न प्रकार कर सकते हैं स्मॉल एस इक्वल सम सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट सम सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल ए स्मॉल बी सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज कॉमा स्मॉल सी सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमीकोलन इस प्रकार के फंक्शन कॉल पूरी तरह वैध हैं और हम उनका मनचाहा उपयोग कर सकते हैं ध्यान दीजिए कि फंक्शनों की नेस्टिंग का अर्थ फंक्शन के अंदर फंक्शन परिभाषित करना नहीं होता ऐसा करना अवैध है नेस्टिंग का अर्थ है किसी फंक्शन परिभाषा में अन्य फंक्शनों को कॉल करना रिकर्सिव फंक्शन रिकर्सिव फंक्शंस रिकर्सिव फंक्शन ऐसे फंक्शनों को कहा जाता है जो अपनी परिभाषा में स्वयं को कॉल करते हैं ऐसा करना C++ प्रोग्रामिंग भाषा में पूरी तरह वैध है यद्यपि ऐसा करते समय बहुत सावधानियां रखने की आवश्यकता होती है उदाहरण के लिए मान लीजिए हम किसी धन पूर्णांक का फैक्टोरियल ज्ञात करने के लिए एक फंक्शन लिखना चाहते हैं आप जानते हैं कि किसी धन पूर्णांक का फैक्टोरियल संख्या एक से लेकर उस संख्या तक सभी प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल होता है उदाहरण के लिए संख्या चार का फैक्टोरियल चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक बराबर 24 होगा किसी संख्या का फैक्टोरियल ज्ञात करने के लिए
फंक्शन निम्न प्रकार सरलतापूर्वक लिखा जा सकता है: int fact सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट int स्मॉल n सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज लेफ्ट ब्रेस int स्मॉल f इक्वल 1 सेमीकोलोन इफ सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल n ग्रेटर देन साइन 1 सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज फॉर सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल i इक्वल 1 सेमीकोलोन स्मॉल i लेस देन साइन इक्वल स्मॉल n सेमीकोलोन स्मॉल i प्लस साइन सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज स्मॉल f इक्वल स्मॉल f स्टार स्मॉल i सेमीकोलोन रिटर्न सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल f सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमीकोलोन राइट ब्रेस। इसमें किसी संख्या के फैक्टोरियल की गणना सीधे की गई है। इसी फंक्शन को हम नेस्टेड फंक्शन का रूप देकर निम्न प्रकार भी लिख सकते हैं: int fact सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट int स्मॉल n सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज लेफ्ट ब्रेस इफ सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल n इक्वल इक्वल 0 सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज रिटर्न सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट 1 सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमीकोलन एल्स रिटर्न सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट स्मॉल n स्टार fact सर्कुलर ब्रैकेट स्टार्ट n माइनस 1 सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सर्कुलर ब्रैकेट क्लोज सेमीकोलोन राइट ब्रेस। इसमें किसी संख्या के फैक्टोरियल को उस संख्या तथा उससे पहली संख्या के फैक्टोरियल के गुणनफल के रूप में परिभाषित किया गया है। दूसरे शब्दों में फंक्शन fact अपनी परिभाषा में स्वयं को ही कॉल करता है। इस प्रकार कॉल करने की C++ में पूरी अनुमति है, परंतु आपको ये ध्यान रखना पड़ता है कि ये कॉल अनंत तक न चलता रहे। यहाँ ये भी ध्यान रखना आवश्यक है कि स्मॉल n का मान 0 यानी शून्य से कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो प्रोग्राम बीच में ही समाप्त कर दिया जाएगा, क्योंकि इस फंक्शन में 0 यानी शून्य से कम आर्गुमेंट का प्रबंध नहीं है। 17.28 हेडर फाइलें हेडर फाइल्स। C++ के लाइब्रेरी फंक्शनों के बारे में आप सेक्शन 17.51 में पढ़ चुके हैं। ये लाइब्रेरी फंक्शन जिन फाइलों में घोषित और परिभाषित किए जाते हैं उन्हें हेडर फाइल कहा जाता है। इनके नाम में विस्तार भाग .h होता है। इनको इंक्लूड फाइलें भी कहा जाता है, क्योंकि ये किसी प्रोग्राम में इंक्लूड डायरेक्टिव द्वारा ही शामिल की जाती हैं और सामान्यतः स्लैश इंक्लूड डायरेक्टरी में ही स्टोर की जाती हैं। यदि आपको कोई मानक लाइब्रेरी फंक्शन अपने प्रोग्राम में शामिल करना है तो आपको उचित हेडर फाइल अपने प्रोग्राम में इंक्लूड करनी होगी। ऐसा स्रोत C++ प्रोग्राम के प्रारंभ में ही किया जाता है। उदाहरण के लिए, यदि आप cin और cout कथनों का उपयोग अपने प्रोग्राम में करते हैं तो आपको iostream.h फाइल को अपने प्रोग्राम में शामिल करने के लिए निम्न प्रकार आदेश देना होगा: पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन iostream.h ग्रेटर देन साइन, क्योंकि सी आउट और सी इन की परिभाषा इसी हेडर फाइल में उपलब्ध है। इस आदेश के कुछ अन्य उदाहरण निम्नलिखित हैं: पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन iostream.h ग्रेटर देन साइन, पाउंड साइन इंक्लूड लेस देन साइन string.h ग्रेटर देन साइन, पाउंड साइन इंक्लूड डबल इन्वर्टेड कॉमा बिगिन माई func.h डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। इन आदेशों में कोणीय कोष्ठक यानी लेस देन साइन और ग्रेटर देन साइन कंपाइलर को ये बताता है कि ये हेडर फाइल स्लैश इंक्लूड डायरेक्टरी में है। फाइल नाम के दोनों ओर डबल संदर्भ चिन्हों यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा बिगिन और डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज का अर्थ है कि ये फाइल वर्तमान डायरेक्टरी में है। टर्बो C++ में विभिन्न लाइब्रेरी फंक्शनों के लिए निम्नलिखित हेडर फाइलें उपलब्ध हैं: alloc.h, assert.h, bcd.h, bios.h, float.h, fstream.h, genric.h।
graphics dot h, complex dot h, conio dot h, ctype dot h, dir dot h, errno dot h, fcntl dot h, iomanip dot h, iostream dot h, limits dot h, locale dot h, mem dot h, math dot h, process dot h, setjmp dot h, share dot h, signal dot h, stat dot h, stdarg dot h, stddef dot h, stdlib dot h, stdio dot h, stdio str dot h, stream dot h, str strea dot h, string dot h, time dot h, values dot h. इनमें से कुछ अधिक महत्वपूर्ण हेडर फाइलों के नाम और उनमें उपलब्ध फंक्शनों के नाम आपके संदर्भ के लिए नीचे दिए जा रहे हैं. stdio.h clearer, clearer, fclose, fclose, fclose all, fclose all, fd open, fd open, feof, f error, f e r r o r, f flush, f f l u s h, f get c, f g e t c, f get c h a r, f g e t c h a r, f get p o s, f g e t p o s, f gets, f g e t s, file n o, f i l e n o, flush all, f l u s h a l l, f open, f o p e n, f print f, f p r I n t f, f put c, f p u t c, f put c h a r, f p u t c h a r, f puts, f p u t s, f read, f r e a d, f reopen, f r e o p e n, f scan, f f s c a n f, f seek, f s e e k, f set p o s, f s e t p o s, f tell, f t e l l, f write, f w r I t e, get c, g e t c, get c h a r, g e t c h a r, gets, g e t s, get w, g e t w, p error, p e r r o r, print f, p r
I N T F. Put C P U T C. Put C H A R P U T C H A R. Puts P U T S. Put W P U T W. Remove R E M O V E. Rename R E N A M E. Rewind R E W I N D. R M T M P. Scan F S C A N F. Set B U F S E T B U F. Set V B U F S E T V B U F. S print F S P R I N T F. S scan F S S C A N F. S T R error S T R E R R O R. Underscore S T R error. Underscore S T R E R R O R. T E M P N A M. T M P file. T M P F I L E. T M P N A M. U N G E T C. Unlink U N L I N K. V F print F V F P R I N T F. V F scan F V F S C A N F. V print F V P R I N T F. V scan F V S C A N F. V S print F V S P R I N T F. V S scan F V S S C A N F. और अब अध्याय 17 C++ में प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग इन C++ का शेष भाग कृपया अगली फाइल 17K में सुनें।